कुछ गड़बड़ लग रहा है मुझे। मर आया था मुझे मारने वाला। अरे इतना टाइम हो गया, अभी तक कंपटीशन में कोई भाग लेने आया क्यों नहीं है? ओए मैडम जी, हम तीनों कंपटीशन में भाग लेने आए हैं। अरे कौन है तुम लोग? मेरे सामने आओ, मैं तुम्हें मारकर पांचक बना दूंगा। पार्ट 2 देखने के लिए यहाँ से कमेंट कर देना।